नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि विंडो एसी में अगर आवाज़ आए, ठीक है, और ये पता नहीं चले कि कहां से आवाज़ आ रहा है, तो आप ये चीज़ कैसे सॉल्व करोगे, समझ में आ गई है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो फ़ैन ब्लेड होता है वो भी कहीं भी नहीं लड़ता है, कंप्रेसर भी बिल्कुल सही होता है, उसका जो रबर होता है, कंप्रेसर का रबर, उसका इंग्लिश नाम मेरे से बोला नहीं जाता है यार, ठीक है, तो वो भी सही रहता है, उसके बाद भी आवाज़ आने लगता है। तो क्यों आता है मैं कंप्लीट बताने वाला हूं। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी कोई सवाल कमेंट करके बताइएगा। मुझसे बातें करना तो ये मेरा टेलीग्राम इंस्टाग्राम का यूजर नेम है, आकर के मुझसे बातें कर सकते हो, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आकर के डायरेक्ट मुझसे बातें कर सकते हो, समझ गए। तो दोस्तों यहाँ पे ना एक विंडो एसी है और इसमें मैं गया काम करने के लिए, तो देखा कि मतलब हर चीज़ सही था, ठीक है। पहले तो मैं इसका एम्पियर चेक कर रहा था, उसने ये भी बताया था कि बंद हो जाता है एसी और दोबारा चलता है तो 15 मिनट बाद चलता है। जब ट्रिप होगा तो 15 मिनट बाद तो चलेगा ही नहीं, पहली बात ये भी है। तो वहाँ पे मतलब कि एम्पियर मैंने चेक किया, जैसे कि आप देख भी सकते हो यहाँ पे कि एम्पियर देखो, यहाँ पे 8 ले रहा है एम्पियर। आठ एम्पियर ले रहा है और ये साउंड कर रहा था दोस्तों 30, तो रूम का टेम्परेचर दिखा रहा था और ये काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा था, आवाज़ आ रहा था। तो फिर मैंने इसमें क्या किया दोस्तों, मैं अगला स्टेप बताता हूँ सभी को कि मैंने इसमें क्या किया कि फिर इस एसी को देखो स्टेबलाइजर निकाला और फिर इसको मैं सर्विस किया पूरा बाहर निकालने के बाद देख सकते हो यहाँ पे कि एसी को बाहर निकाला, पूरा सर्विस किया, कंप्लीट सर्विस करने के बाद मैंने दोस्तों उसको वापस से लगाया, ठीक है। वापस जब मैं लगाया तो इसका एम्पियर डाउन हुआ। एम्पियर डाउन होने के बाद यार इसको बंद करना हुआ, तो पूरा एसी को मैंने सर्विस किया, ठीक है। और जो आवाज़ आ रहा था दोस्तों, क्यों आ रहा था मालूम आप सभी को कि उसमें मतलब जो फ़ैन ब्लेड होता है ना, अब आपने सब कुछ देखा, फ़ैन ब्लेड भी सही हो, कहीं भी नहीं लड़ रहा है, ब्लोअर भी कहीं भी नहीं मतलब सट रहा है, उसके बाद भी साउंड आ रहा है। कंप्रेसर चलने के बाद साउंड आ रहा है, ठीक है। जब कंप्रेसर नहीं चलता, सिर्फ पंखा चलता है तो बिल्कुल सही रहता है। कंप्रेसर से चलते ही मतलब साउंड आने लगता है। तो उसमें क्या होता है कि जो पंखा होता है ना, ब्लोअर होता है, आप लोगों ने देखा वो पंखा तो हम साफ़ कर लेते हैं, लेकिन ब्लोअर होता है ना, कई बार सही से साफ़ नहीं हो पाता है, समझ गए। तो ऊपर का टॉप कवर को खोलने के बाद आप वो उसको मतलब साफ़ करोगे ना ब्लोअर को, तो वो हौला हो जाता है। हौला होने के बाद वो सही चलेगा, भारी रहेगा तो ज़्यादा डगमग चलेगा। तो क्या होता है कि बाद में कंप्रेसर चलने के बाद वो वाइब्रेशन के कारण वो लड़ने लगता है कहीं ना कहीं पे, समझ में आ गया। तो आप सर्विस करोगे ब्लोअर का अच्छे तरीके से तो वो सही तरीके से चलने लगेगा एसी। और फैन ब्लेड में भी दोस्तों ऐसा होता है, जो विंडो एसी का फैन ब्लेड होता है, एक तो ब्लोअर होता है, एक फैन ब्लेड होता है। तो जहाँ से दोस्तों हम नट लगाते हैं मोटर में लगाने वाला, वहाँ पे भी दोस्तों धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा बैठ जाता है। तो आप लोग उसको भी अच्छे से क्लीन करें, फैन ब्लेड को भी और ब्लोअर को, ठीक है। कंडेंसर को भी अच्छे से साफ़ करें और जो टॉप कवर होता है उसको खोलने के बाद साफ़ करें अच्छे से, समझिए। क्लीन करोगे ढंग से तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो क्लीन करने के बाद जब मैंने लगाया तो उसका एम्पियर भी देखो यहाँ पे 5 एम्पियर हो गया, जबकि पहले 8 एम्पियर ले रहा था। तो सर्विस मैंने अच्छे से किया है दोस्तों। अब इसका बिजली बिल भी कम आएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो इसका कवर वगैरह हर चीज़ कंप्लीट धो दिया था और फिर एसी को लगाने के बाद लगा दिया था दोस्तों। और फिर एसी बिल्कुल अच्छे तरीके से कूलिंग करने लगा था, देखो यहाँ पे स्टेबलाइजर भी लगा दिया, एसी भी अच्छे से चलने लगा था, एम्पियर भी कम लेने लगा था। तो सर्विस का सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होता है वो मतलब बिजली बिल कम आता है, समझ गए। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो आवाज़ आ रहा था वहाँ पे कोई कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, कुछ खराबी नहीं, कहीं लड़ भी ना रहा, कुछ भी दिक्कत कुछ नहीं है। तो वहाँ पे मैंने आप सभी को बता दिया कि किस तरह से आप लोगों को खराबी पता करना है, सर्विस करना है उसका अच्छे तरीके से। टॉप कवर खोलने के बाद विंडो एसी का जो टॉप कवर होता है, ये ढक्कन होता है, फैन ब्लेड को और ब्लोअर को अच्छे से सर्विस करना है। और ब्लोअर में दोस्तों जो थर्मोकोल होता है उसमें वेल्डिंग रॉड से छेद कर देना ताकि वो पानी बाहर निकल जाए। और फैन ब्लेड को भी अच्छे से धूल मिट्टी पूरा कंप्लीट साफ़ करना है, कंडेंसर को अच्छे से साफ़ करना है, कूलिंग कोयल को अच्छे से साफ़ करना है। कंप्लीट साफ़ करने के बाद आप लगाओगे जब, तो उसका जो वाइब्रेशन का जो प्रॉब्लम था वो ख़त्म हो जाएगा और फिर कूलिंग भी सही आएगा और वोल्टेज भी मतलब बिजली भी कम लेगा एसी, और वो आवाज़ भी चला जाएगा, समझ में आ गया। वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि साला क्या दिक्कत हो गया इसमें, कुछ दिखना, कस्टमर को बोलने के लिए भी कुछ रहता नहीं। मैं खुद तो कन्फ्यूज हो गया था यार आ कहाँ से रहा है। बट मुझे एक चीज़ लगा कि इसमें जो ब्लोअर होता है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा होता है, तो ब्लोअर को कोई साफ़ नहीं करता है, ज़्यादातर हम लोगों ने भी नहीं करते हैं। तो अब जब मैंने किया सर्विस बिल्कुल करेक्ट सही हो गया था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं एक और वीडियो में। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए। अपना ख्याल रखें फैमिली का, एंड बाय।